प्रयास न्यूज मध्य प्रदेश। इंदौर में धार्मिक आयोजन के लिए अनुमति की मांग को लेकर मौन रैली की शक्ल में सड़क पर निकले कांग्रेसियों पर कलेक्टर कार्यालय के बाहर लाठीचार्ज हुआ। वाटर कैनन चलाकर भीड़ को तितर-बितर किया। कांग्रेसियों की हजारों की भीड़ अचानक उग्र हो गई, जिससे पुलिस को बल प्रयोग करना पड़ा। इस दौरान विधायक संजय शुक्ला भी पुलिस द्वारा लाठीचार्ज का शिकार हुए और अन्य कार्यकर्ताओं के साथ उन्हें भी चोट आई। विधायक जी के घायल होते ही कार्यकर्ता विधायक जी को लग गई। विधायक जी घायल हो गए, चिल्लाने लगे। तभी वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों ने जवानों को रोका। ब्यूरो रिपोर्ट, प्रयास न्यूज, इंदौर। विधायक